Dear students, welcome to the Country School Walton Branch YouTube channel. Before starting the video, please subscribe to my channel and press the like. Student, take out your M.E.B book, page number 6. The sound of Z as in zoo. आज हम करेंगे SE sounds. SE words के ऐसे words बनाएंगे जिनका sound होगा Z. हम पहले भी यूज कर चुके हैं ऐसे words जिनका sound था Z. Let's start. SE words. For example, cheese. ये आप देख सकते हैं इसके एंड पे आया है SE. Cheese. Cheese. इसके एंड पे साउंड जो आ रहा है SE का वो है Z. Z. Rise. R-I-S-E. Rise. Voice. आप मेरे लास्ट वर्ड्स पे ध्यान दें. क्लोज, पोज, सब में साउंड आ रहा है Z का. SE वर्ड्स बट साउंड गोज टू Z. रोज, नोज, होज, दीज, दोज, यूज, फ्यूज, रिफ्यूज, एब्यूज, कंफ्यूज. इन सब में एंड पे साउंड है Z का बट वर्ड यूज हो रहा है S ही. यहाँ पे कहीं पे भी आपको Z का वर्ड नजर नहीं आ रहा बट साउंड गोज टू Z. आई होप आपको इस वीडियो के बाद द साउंड ऑफ Z के बारे में पता चल गया होगा.